एणिकी डाक्तरी प्रेस्क्रिप्शन नथिले सिरप मना विभिन्न प्रकार सिरप सहित कप सिरप बिक्री उपरे कटकणा लगाइले केंद्र सरकार। केंद्र स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय पक्षर विज्ञप्ति प्रकाश पाई। औषध नियम 1945 बड़ परिवर्तन होइछि। निशा कारोबार और कप सिरप जनित मृत्यु पर सरकार निष्पत्ति नेइछन्ति। गत वर्ष अक्टोबर में मध्यप्रदेश विभिन्न स्थान में जोठी छिंदवाड़ा और राजस्थान में कप सिरप जनित मृत्यु सारा देशर आलोचना सृष्टि करथिला। औषध खाइबा परे अनेक पिलांकर किडनी फेल होई मृत्यु होइथिला। परीक्षण रे सिरप रे डाइथिलिन ग्लाइकॉल मात्रा 48% रु अधिक थिबा जणा पड़िथिला। या परे डीजीएचएस पिलांकर चिकित्सा पई व्यवहृत कप सिरप रो व्यवहार उपरे सतर्कता जारी करथिले। केंद्र सरकार एबे कठोर कार्यानुष्ठान ग्रहण करिसेंती। जे कोनोसी प्रकार रो सिरप किनिबा पई डॉक्टर का प्रेस्क्रिप्शन देखेबाकू पड़िबो। मेडिकल स्टोर परिचालक माननकू प्रेस्क्रिप्शन बिना बिक्री न करने को निर्देश दिया जाए। जेकोसी प्रकार सिरप किनिया डॉक्टर प्रेस्क्रिप्शन देखा पड़ो। कि मेडिकल स्टोर परिचालकों को भी प्रेस्क्रिप्शन बिना बिक्री न करने को निर्देश दिया जाए। नियम उल्लंघन कले आईनगत कार्यानुष्ठान लिया। स्वास्थ्य विशेषज्ञों अनुसार लोके प्रायतः निजे किणी औषध सेवन करती। भूल औषध व्यवहार पार्श्व प्रतिक्रिया और गंभीर स्वास्थ्य समस्या देखा देते। अनियंत्रित औषध व्यवहार को रोकवा रोगी सुरक्षा पाई सरकारी पदक्षेप। सिरप किणवा पूर्व डॉक्टर सहित परामर्श कर प्रेस्क्रिप्शन नेबा बाध्यतामूलक अटे। जनसाधारण आपत्ति और परामर्श पाई संशोधन ड्राफ्ट जारी करा जाइतला। सरकार कहते परामर्श गुड़ी को विचार करने पर चूड़ांत संशोधन है।